घर से परेशान हो गया, कल से जॉब पर जाऊंगा। कोई यार मुझे भी देख यार कोई जॉब यार। यार मेरी भी देखिए यार, मुझे भी देखिए जॉब। मैं यहाँ पे करूंगा क्या? चलो यार देखते हैं। भाइयों आज रात को मैं दावत में जा रहा हूँ। और मैं भी चलूंगा। और मैं भी चलूंगा। अब सभी जाओगे क्या? घर में घुस के मारूंगा, तू आके जिंदा चला जाए तो नाम बदल दियो। हेलो गाइस, वेलकम टू माय ब्लॉग एंड चैनल। आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। तो गाइस आज हम आ चुके हैं स्टेशन, देख सकते हो मैं स्टेशन पे इस समय। तो गाइस मैं आपको दिखाने वाला हूँ बिहाइंड द सीन रील्स का। जैसे रील्स बनाते हैं ना भाई, वाली हंसी मजाक वाली। तो आज हम आ चुके हैं स्टेशन रील्स बनाने के लिए। तो भाई चैनल है हमारे इंस्टाग्राम पे मयंक वाशने, जहाँ पे डलती है रील। बहुत ही शानदार रील बनाता है हमारा भाई। तो उसका मैं दिखाने वाला हूँ बिहाइंड द सीन के कैसे शूट करते हो और कैसे रील बन के आती है। मैं एंड में लगाऊंगा वो, तो पूरा वीडियो जरूर देखना और लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो चलिए देखते हैं कैसे करते हैं। ये क्या हो रहा है? गंदी बात। इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? भाई आप फ्रेंड से इधर आ जा, इधर से ले ले। करना है तो बताओ ना, खड़ा होना है, बस खड़े रहना। आए जरा ले फ्रेंड, इधर आ। चल लोकेशन देख रहे हैं, चेक कर रहे हैं। तुम उधर बैठिए जरा, घर में घुस के मारूंगा। तेरा क्या बोला तूने? स्टॉप। जतिन भाई तो हंस रहे हैं। अरे कोई बात नहीं बोला। इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? तू देख पास में आ जा मेरे पे। गाइस अब रीटेक होता हुआ रीटेक। ठीक है नहीं? आ जा। चल बो पीछे जा, तू हट, पीछे हट। तुम्हें ले आऊंगा मैं। अरे अरे भाई ने बोला करने का तो करने का। ले आऊंगा। अबे तुम बेचता कौन सा आना है? हल्का फुल्का आया यार, चिपक जा गाड़ी से यार। घर पे चुपू साइलेंट कर, चूती आए खाली हाथ दिख जाता है हल्का सा। हल्का ही दिखराना दे। हां इधर को दे, उधर मत दे। अरे वो कहीं नहीं क्या तू स्टार्ट है। घर में घुस के मारूंगा। अल्लाह माफ करे, बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो। ये आगे को बढ़ रहा है। अरे कोई दिक्कत नहीं, हल्का बढ़िया। स्टार्ट। घर में घुस के मारूंगा। बिल्कुल चुप। तब से तब तल्ला चुप का ताला। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। I can try it. Cinematic 2x है ना? स्टार्ट कर दे। घर में घुस के मारूंगा। हमको जिंदा मत छोड़ो सालो, हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी आके बजा जाता है। गाइस आप देखते होंगे केवल 15-20 सेकंड की रील, भाई 1 घंटा लग जाता है पूरी रील बनाने में। फिर उसको एडिट करने में तो बहुत मेहनत लगती है। रील बनाने में बहुत मेहनत चल रही है भाई की। मैं भी आया हूँ आज इनके साथ, तो अभी और देखिए और भी शूट करेंगे। हमारी वीडियो शूट हो रही है, होने वाली है जस्ट अभी। हाँ भाई क्या है? अबे साले तभी कैमरा ऑन करे, कैमरा बंद। आगे थोड़ी बात। Once more. स्टार्ट कर दे तू फ्रेंड। भाई बस कौन है ये लोग?
कहाँ से आते हैं? तो गाइस एक शॉट हो चुका है हमारा, पूरा हो गया 45 मिनट में। ओके अब दूसरी वीडियो बनाते हैं और करते हैं मजा। तो चलिए शुरू करते हैं। भाई हमारा रोल आ चुका है, बहुत तगड़ा वाला रोल आ चुका है भाई, बहुत ही शानदार वाला रोल। तो ये ब्लॉग तो हमें अपने ब्लॉग पे भी मिलेगा, इंस्टाग्राम पर, सारे ब्लॉग और पे, एंड तक बने क्योंकि रहिएगा। कोलैब करेंगे हम भाई के साथ, तो एंड तक बने रहिएगा अपने वीडियो में। तो बहुत ही शानदार होने वाला है बिहाइंड द सीन हमारा। हम भी नहीं जा रहे कॉलेज आज यार, तो हम भी नहीं जा रहे कॉलेज आज। तो हम भी नहीं जा रहे कॉलेज आज। हाँ अभी बताऊंगा कब। बढ़िया यार कीसा आ रहे हैं कैसा, वाह क्या सीन है। स्टार्ट। तो हम भी नहीं जा रहे कॉलेज आज यार। अल्लाह माफ करे, बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो। तो हम भी नहीं जा रहे कॉलेज आज। तो हम भी नहीं जा रहे आज कॉलेज। तो हम भी नहीं जा रहे कॉलेज आज। हंस कर यार बोल दिया एंड में यार। तो हम भी नहीं जा रहे कॉलेज आज। स्टार्ट। तो हम भी नहीं जा रहे कॉलेज आज। ओके शूट। तो गाइस अब हमारा शूट हो चुका है कंप्लीट। तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब करना न भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें अपनी वीडियो को। और ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और फॉलो करें। हमारे चैनल का नाम है अनूप07 और मेरे चैनल का नाम है यूनिक मयंक 777। ये इंस्टाग्राम का है और यूट्यूब का है यूनिक मयंक 0777। तो सब्सक्राइब कर लेना, शेयर कर लेना, लाइक मार देना।